एक चोट दिल पर गहरी लगा गए, मानो मौत की सजा सुना गए। ये सच है कि ये जख्म अब कभी भरेगा नहीं, दिल चाह कर भी किसी से प्यार करेगा नहीं। हाँ, तेरे जाने से ये दुनिया बेगानी लगती है, मेरी दास्तान सुनने वालों को ये फकत एक कहानी लगती है। जख्म अब भी गहरा है, ताजा है और रहेगा हमेशा, देखने वालों को तो मेरी चोट भी पुरानी लगती है। ऐसा कोई दिन, कोई वक्त, कोई पल नहीं जाता जिसमें मुझे तेरा ख्याल नहीं आता। नींद से जैसे कोई दुश्मनी सी हो गई है, सीने में सांसों की कमी सी हो गई है। अब कोई और छुएगा तुझे ये सोचकर पल पल मरता रहता हूँ, नज़्में लिखता हूँ और उसे रात भर पढ़ता रहता हूँ। अगर कभी मेरी यादों से तेरी आज़ादी हो जाए, अगर किसी और के साथ तेरी शादी हो जाए, तो हो सके तो मेरे इश्क का मुझे दाम देना, अपने बेटे को मेरा ही नाम देना। एक बाजार लगा मोहब्बत का, सौदेबाजी जोरों से हुई, किसी को मिला खरीदार अच्छा, अपनी यारी चोरों से हुई। हमको हमी से चुराया उसने, अपना खरीबी खास बताया उसने, लकीरें इन हाथों से फिसल गई, वक्त बदला तो वो भी बदल गई। जिस दिन अलग हुए तो मर जाऊंगी कहा करती थी, मोहब्बत ही नहीं हमारा गुस्सा भी सहा करती थी। परछाई बनकर साथ रहती थी वो, दूर जाने पर आंखों से बहती थी वो, कोई माने या ना माने शादी तो आप ही से होगी यार, कितना झूठ कहती थी वो। उसकी दी हुई कुछ निशानी देखता हूँ, तू कर मैं तेरी नादानी देखता हूँ। ऐसा हकीम मिले तो बताना हमें, जो कहे मियाँ आओ मैं हर परेशानी देखता हूँ। अगर कभी किस्मत से किसी रास्ते पर टकराएंगे, ना देखेंगे तुमको ना अपना चेहरा दिखाएंगे, किसी अनजान मुसाफिर की तरह तुम भी गुजर जाना, हम भी गुजर जाएंगे। इस तरह खामोश ना रहा करो मोहतरमा, हंसकर सब कुछ ना सहा करो मोहतरमा। इस तरह खामोश ना रहा करो मोहतरमा, हंसकर सब कुछ ना सहा करो मोहतरमा। आपके इशारे पर तो ये जान कुर्बान, बस अपनी जान से एक बार कहा करो मोहतरमा, बस अपनी जान से एक बार कहा करो मोहतरमा। और वो कहती है किसी भी नाम से पुकार लो चाहे, वो कहती है किसी भी नाम से पुकार लो चाहे, इस तरह से यूं ना कहा करो मोहतरमा, कि ये वफा की बातें तो हमारे समझ नहीं आती, ये वफा की बातें तो हमारे समझ नहीं आती, जिन्हें समझ आए ये बातें वहां करो मोहतरमा। और उंगलियां उठाने में ये दुनिया वक्त नहीं लगाएगी, उंगलियां उठाने में ये दुनिया वक्त नहीं लगाएगी, सोच कर करना जो भी जहां करो मोहतरमा। और चलो बहुत कर ली बातें प्यार मोहब्बत की हमने, चलो बहुत कर ली बातें प्यार मोहब्बत की हमने, कोई तारीख तय कर अब निकाह करो मोहतरमा। कि ये किसकी याद आई हमें आधी रात में, जुबां पर किसकी बात आई आधी रात में, ये किसकी याद आई हमें आधी रात में, जुबां पर किसकी बात आई आधी रात में। और पैरों तले जमी खिसक गई वो मंजर देखकर, जब वो रकीब के साथ आई आधी रात में। आज रोको मत जो होना है होने दो, आज रोको मत जो होना है होने दो, बड़े दिनों में हाथ आई आधी रात में, बड़े दिनों में हाथ आई आधी रात में। और उसके गुलाबी होठ वो सर्द रात, कि उसके गुलाबी होठ वो सर्द रात, उसके बाद बरसात आई आधी रात में। और बाहों में होते हुए पूछा उसने कि कितना कमाते हो, बाहों में होते हुए पूछा उसने कि कितना कमाते हो, यानी बीच में औकात आई आधी रात में। अगले महीने एक रात फोन आया उसका, कहा चिंता की कोई बात नहीं, अगले महीने एक रात फोन आया उसका और कहा चिंता की कोई बात नहीं, तब जाकर सांस में सांस आई आधी रात में। तेरे हिस्से में आई खुशियां, तेरे हिस्से में गम नहीं आए, कि तेरे हिस्से में आई खुशियां, तेरे हिस्से में गम नहीं आए, इन हाथों में बस लकीरें आई, इन लकीरों में तुम नहीं आए। बहुत शुक्रिया। एक नज्म पर आता हूँ, कि फिजाएं हसीन थी, हवाओं में रवानी थी। ये लड़कियों को अक्सर शिकायत रहती है, सर आप लड़कियों की तरफ से नहीं लिखते, उन्हीं के लिए, क्योंकि हर बार लड़कियां ही नहीं होती ना। तो
कि फिजाएं हसीन थी, हवाओं में रवानी थी, मोहब्बत में मेरी भी बड़ी प्यारी सी कहानी थी। एक सोच खाए जा रही है आज भी मुझको, मैं कैसे किसी के प्यार में इतनी दीवानी थी। मैं कैसे किसी के प्यार में इतनी दीवानी थी, दीवानी जिसे तेरे अलावा कुछ नजर नहीं आता था। मैं इतनी पागल थी जिसे जरा भी सबर नहीं आता था। आता था तो वो सुकून जब तेरी बाहों में होती थी, अनसुनी की गई सिसकियां जो मेरी आहों में होती थी। तुझे क्या पता मैं कैसे मिलने आती थी तुझसे, तुझे क्या पता कितनी परेशानियां राहों में होती थी। पर सभी अड़चनों को तेरे साथ पार करती थी मैं। अरे पागल, तुझसे बहुत प्यार करती थी। इतना प्यार कि तेरे साथ भाग जाना भी मुझे सही लगता था। सभी दुश्मन लगते थे, एक फकत रास्ता वही लगता था। अपने सारे दर्दों को लटकाकर साखों पर रखा, तेरी सारी ही बातों को सराखों पर रखा, और आंखों पर रखा सारे ख्वाबों को सजाकर, दुनिया से छुपाकर, दुनिया से बचाकर। अब सजने सवरने का भी कोई शौक नहीं रहा, दोबारा बिखरने का भी कोई शौक नहीं रहा। पर मैं ना चाहते हुए भी तेरी बातों में आ जाती हूँ, कितनी बेशरम हूँ अकेले रातों में आ जाती हूँ। मैं ना चाहते हुए भी तेरी बातों में आ जाती हूँ, कितनी बेशरम हूँ अकेले रातों में आ जाती हूँ। पर तू भी तो मेरे इतना करीब आकर बोलता था, आंखों में आंसू लाकर बोलता था। जिंदगी भर साथ रहेगा कहता था ना तू, और तो और मेरी कसम खाकर बोलता था। अब बेवजह ही तुझे हर किसी पर भड़कता देखती हूँ, मेरे बिन मजबूर सा तड़पता देखती हूँ। देखती हूँ भटकता मैं लाचार तुझे, अब नहीं है नसीब मेरा प्यार तुझे। अगर तू समझ जाता वक्त पर सब कुछ, तो आज इतनी बेबसी ना होती। आंखों में आंसू, होठों पर झूठी हंसी ना होती। मेरे पहले फैसले पर अगर साथ दे देता ना तू, तो मेरा दूसरा फैसला खुदकुशी ना होती। कि सजदे में सर को झुकाया करेंगे, तेरे बारे में सबको बताया करेंगे। कि सजदे में सर को झुकाया करेंगे, तेरे बारे में सबको बताया करेंगे। तेरी बातें समझ में आए ना आए, हम हाँ में हाँ तो मिलाया करेंगे। बहुत शुक्रिया। एक देखते हैं कि लोग अक्सर बहाने देते हैं रिलेशन में कि भाई हमारी कास्ट सेम नहीं थी, है ना, बहाने। तो क्या कि है बस इतनी बात मोहब्बत की, मत पूछो क्या औकात मोहब्बत की। है बस इतनी सी बात मोहब्बत की, मत पूछो क्या औकात मोहब्बत की। धर्म के नाम पर क्यों टूट जाते हैं रिश्ते, जब है ही नहीं कोई जात मोहब्बत की। बहुत शुक्रिया। एक नज़्म पेश करूँगा, ये कल ही रात को आते वक्त सफ़र में लिखी। सफ़र में बहुत कुछ आ जाता है। दिल में छुपी किताब के पन्नों को खोल ही देता हूँ, दिल में छुपी किताब के पन्नों को खोल ही देता हूँ। आज तुम सामने बैठी हो तो बोल ही देता हूँ। कि दिल में छुपी किताब के पन्नों को खोल ही देता हूँ, आज तुम सामने बैठी हो तो बोल ही देता हूँ। कि ये जो जुल्फें हैं तुम्हारी किसी घने दरख्त से कम नहीं, कि ये जो जुल्फें हैं तुम्हारी किसी घने दरख्त से कम नहीं। और मैं परिंदा इसमें रहने वाला जिसे अब कोई गम नहीं। ये जो चेहरा है तुम्हारा मुझे गर्दिश जैसा लगता है। उन्हें पता नहीं होगा गर्दिश का मतलब होता है आसमान। आप सिंपल भाषा में आसमान समझ सकते हैं। कि
ये जो चेहरा है तुम्हारा मुझे गर्दिश जैसा लगता है, जिसे चूमना हर बार एक ख्वाहिश जैसा लगता है। उसी गर्दिश का चांद है तुम्हारे माथे की बिंदिया, उसी गर्दिश का चांद है तुम्हारे माथे की बिंदिया, तुम्हारा दुपट्टा हो चेहरे पर और फिर हाय ये निंदिया। उसी गर्दिश के तारे जैसी हैं तुम्हारी आँखें, किसी झील के किनारे जैसी हैं तुम्हारी आँखें। आँखें जिन्होंने मिलकर हज़ारों ख्वाब देखे हैं, आँखें जिन्होंने पहले चेहरे पर नकाब देखे हैं। तुम्हारे चेहरे पर बस मुझे एक गुस्सा ही नहीं भाता, और इसकी एक ये भी वजह है कि मुझे मनाना नहीं आता। खैर अक्सर मैं नहीं भी मना पाता तो तुम मान जाया करो ना, चेहरा देखकर दीवाने को पहचान जाया करो ना, कि बाकी मेरा वादा है तन्हा कभी छोड़ूंगा नहीं, नाजुक सा दिल है जो तुम्हारा तुम्हारी कसम तोड़ूंगा नहीं, कि तीर की तरह हर निशाने पर लिखूंगा। एक्चुअली शिकायत रहती है जो राइटर्स के साथ में लाइफ पार्टनर होंगे उनकी सभी की शिकायत होती है, कि उसी पर जवाब है कि तीर की तरह हर निशाने पर लिखूंगा। आगे का पढ़ता हूँ, कि तीर की तरह हर निशाने पर लिखूंगा, तेरे ख्वाबों को अपने सिरहाने पर लिखूंगा। तीर की तरह हर निशाने पर लिखूंगा, तेरे ख्वाबों को अपने सिरहाने पर लिखूंगा। मोहब्बत पर लिखा हुआ सब तुमको नज़र, दर्द मैं सिर्फ ज़माने पर लिखूंगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तेरा साथ मेरे हाथ में जब रहता है, मानो मेरे कदमों में सब रहता है। तेरा साथ मेरे हाथ में जब रहता है, मानो मेरे कदमों में सब रहता है। तू रूठे तो खुदा रूठे मुझसे, यानी तुझ में ही कहीं रब रहता है, यानी तुझ में ही कहीं रब रहता है। बहुत शुक्रिया। एक देखिए कि मुझे मेरी मोहब्बत में कोई खिताब नहीं चाहिए, मुझे तुम्हारे चेहरे पर हिजाब नहीं चाहिए। मुझे मेरी मोहब्बत में कोई खिताब नहीं चाहिए, मुझे तुम्हारे चेहरे पर हिजाब नहीं चाहिए। ऐसा सपना जिसमें तुम और मैं एक ना हो, टूट जाए उसी वक्त मुझे वो ख्वाब नहीं चाहिए, टूट जाए उसी वक्त। बहुत शुक्रिया। एक टू लाइनर देखिएगा कि बिन देखे मुरझाता हूँ तुमको, तुम्हें देखकर खिलता हूँ। बिन देखे मुरझाता हूँ तुमको, तुम्हें देखकर खिलता हूँ। ऐसे गले लगाता हूँ जैसे सालों बाद मिलता हूँ। बहुत शुक्रिया। एक शेर काफ़ी पसंद है मुझे, कि मनहूस ये चेहरा हमारा नहीं देखना, मनहूस ये चेहरा हमारा नहीं देखना, सुनो अब पलट कर दोबारा नहीं देखना। कि मनहूस ये चेहरा हमारा नहीं देखना, सुनो अब पलट कर दोबारा नहीं देखना। अब नहीं करना इतना रहम किसी पर, अब किसी शख्स में बेचारा नहीं देखना, अब किसी शख्स में बेचारा नहीं देखना। एक देखिए कि हर मंजर सहता हूँ तुम्हारे होने से, मैं जिंदा रहता हूँ तुम्हारे होने से। हर मंजर सहता हूँ तुम्हारे होने से, मैं जिंदा रहता हूँ तुम्हारे होने से। और लोग पूछते हैं कामयाबी की वजह मुझसे, मैं सबसे कहता हूँ तुम्हारे होने से। बहुत शुक्रिया। एक देखिए कि किसी के दिल से भुलाए गए हो, या फिर किसी से सताए गए हो। किसी के दिल से भुलाए गए हो, या फिर किसी से सताए गए हो। कभी हंसते भी नहीं हो, क्या बात है, क्या बहुत ज्यादा रुलाए गए हो। एक नज्म पर आऊंगा, ये कल सफर में ही लिखी थी आते हुए, काफी वक्त का सफर था तो कुछ आ गया। देखिए कि इसमें दो वर्ड आएंगे, एक रजा, रजा तो आप लोगों को पता ही है, कजा यानी मौत, फजा यानी माहौल। कि ये रजा है मेरे दिल की,
सजा मिले तुम्हें तुम्हारे हर गुनाह की वजह मिले, कजा मिले तुम्हें और ऐसी जगह मिले तुम्हें, ना समझ हो वहां हर कोई ऐसी तुम्हें फजा मिले। पता चले तुम्हें इश्क की तड़प का एहसास हो, आंखों में कुछ आंसू और मेरे लौट आने की आस हो। वही आस जिसके सहारे मैंने इतना वक्त गुजारा है, वही दर्द जिसने मेरी हर नज्म को निखारा है, वही आंखें जो तुम्हारी याद में इतना रोई है, वही आवाज जिसने तुम्हें पल पल पुकारा है। तुम्हें भी रातों को छुप छुप कर रोना होगा, तुम्हें भी भीगे हुए तकिए पर सोना होगा, तुम्हें भी करनी होंगी बातें इश्क की बेफिक्री से, हो जाएगा फिर जो कुछ भी होना होगा, हो जाएगा फिर जो कुछ भी होना होगा। कुछ इस तरह तुम्हारा भी जीना बेहाल होगा, तुम्हारे भी जहन में बस एक सवाल होगा कि मेरे बिना ना जाने वो कैसे रहता होगा, क्या उसके भी आंखों से दरिया बहता होगा। जब कोई पूछता होगा कि अब हम साथ नहीं, ना जाने वो पागल सबसे क्या कहता होगा, कि ना जाने वो पागल सबसे क्या कहता होगा। खैर खैर इस तड़प का भी तुम्हें जल्द ही एहसास होगा, जब कोई मेरे बहुत करीब बहुत पास होगा। खैर इस तड़प का भी तुम्हें जल्द ही एहसास होगा, जब कोई मेरे बहुत करीब बहुत पास होगा। आंखों के उन आंसुओं को तब छुपाओगी भी कैसे, लोग हंसेंगे तुम पर दिखाओगी भी कैसे। आंखों के उन आंसुओं को तब छुपाओगी भी कैसे, लोग हंसेंगे तुम पर दिखाओगी भी कैसे। और मेरी नज़में तो सारी बातें कह ही चुकी हैं, कोई पूछेगा कुछ तो बताओगी भी कैसे, कोई पूछेगा कुछ तो बताओगी भी कैसे। क्या बताओगी बोलो, तुम्हें कोई पहचानेगा तब ना, लाख सच बोलती रहना कोई मानेगा तब ना। और लोग कहते हैं कि मेरी जिंदगी में आकर कोई दफा नहीं हो सकता, मोहब्बत में कोई ज्यादा देर खफा नहीं हो सकता, पर मेरी नज्म को सुनने के बाद ना जाने लोग क्यों बदल जाते हैं, कि करण उस लड़की से ज्यादा कोई बेवफा नहीं हो सकता।